अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास है हुआवे Y6 प्राइम 2019। अच्छा, हमको सिखा रिया है। अच्छा, इसका चार्जिंग जैक चेंज करना है, इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि चार्जिंग जैक इसका कैसे चेंज करते हैं। तो इसकी सबसे पहले इसकी जैक निकाल लेनी है और इसकी बैग को खोल देना। इसकी बैग बड़े आराम से खुल जाती है, कोई मुश्किल नहीं है। ये देखिए बैग खुल चुकी है। और अब इसके पेज खोल लेने हैं नीचे वाले, जहाँ पर चार्जिंग जैक पर स्ट्रिप होती है। ये देखिए पेज वाली डब्बी खुल चुकी है, पेज खुल चुके हैं इसके। और इसकी पीसीबी को बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, ये अब इसका जैक उतारना है हीट गन से। तो ये इस तरह से इसको नीचे पत्थर के नीचे रखेंगे कि ताकि ये चिप जो है पीसीबी है जो हिले ना। और इस पर हल्का सा प्रोजा लगाकर जैक को हीट देकर जैक उतार लेंगे। जैक उतर चुका है। जैक उतारने के बाद जैक लेंगे न्यू, और न्यू जैक लेने के बाद इसको हल्का सा सोल्ड करेंगे जैक को। और पीसीबी के पॉइंट भी साफ करने हैं। ये जैक ले लिया। जैक को पीछे का जो पॉइंट है जैक के उसको सोल्ड करना है हल्का हल्का। ये सोल्ड हो गया। अब इसको पीसीबी पे रख के जैक को सोल्ड करना है। इसके पॉइंट वगैरह सब मैच कर लेने हैं, एक साइड पे ज़्यादा ना हो जाए। तो इसे दोनों को बराबर रख के इसको सोल्ड कर देना। देखिए सोल्ड हो चुका है। तो सब बाकी के जो पॉइंट है वो भी सोल्ड करने हैं। ये थोड़ा सा टेढ़ा लग चुका है तो इसको दोबारा उतार के इसको सेट करें। ये देखिए बिल्कुल सीधा है। ये देखिए इसके साइड सोल्ड हो चुके हैं। अब पीछे से इसके पॉइंट चार जैक वाले सोल्ड करने हैं। वो अब सोल्ड करने के बाद फिर इससे चेक करेंगे जैक चल रहा है या नहीं चल रहा। ये ऐसे जैक सोल्ड हो गया पीछे से। तो अब हम इसको मोबाइल में लगा कर चेक करेंगे। ये देखिए अब स्ट्रिप लग चुकी है और चेक करेंगे इसको जैक ओके या नहीं हुआ।
ये देखिए माचिदार चार्ज करना स्टार्ट हो चुका है, मतलब जैक ओके लग चुका है। तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। ये थोड़ा टाइम ले रहा है चार्जिंग शो होने पे, तो बैटरी बिल्कुल इसकी लो है। ये देखिए 1% बैटरी शो कर रहा है अब।